हेलो दोस्तों, मैं रवि सैनी आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल लेटेस्ट जॉब्स इन्फो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करें झारखंड हाई कोर्ट रांची की, जिन अभ्यर्थियों ने इसमें 139 पदों के लिए आवेदन किया था, जिसमें इंग्लिश स्टेनोग्राफर की पोस्ट थी। तो उसका जो पर्सनैलिटी टेस्ट और वाया वॉइस का जो टेस्ट है, तो उसके लिए जो एडमिट कार्ड है वो 30 अक्टूबर 2018 से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कैसे आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए आएँ तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों इसमें जितनी भी गवर्नमेंट जॉब, एडमिट कार्ड, रिजल्ट और सिलेबस जारी होते हैं, हम आपको वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप गाइड करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं झारखंड हाई कोर्ट स्टेनोग्राफर के जो एडमिट कार्ड है, टाइपिंग टेस्ट और लेटर के लिए, कॉल लेटर के लिए, जिसमें आप लोगों ने जो इसमें आवेदन किए थे 149 पोस्ट के लिए, जिसमें इंग्लिश स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट थी, तो उसका जो एग्ज़ामिनेशन है JSCPA पर्सनैलिटी टेस्ट और वाया वॉइस कॉल लेटर जो है वो कैसे आप डाउनलोड करेंगे, जो कि 30/10/2018 से आप डाउनलोड कर सकते हैं सुबह 10 बजे से। तो उसका जो लिंक है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस लिंक पर हम क्लिक करते हैं तो आपके सामने इनकी जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन होगी, जिसमें ऑनलाइन पोर्टल फॉर पर्सनैलिटी टेस्ट वाई वॉइस कॉल लेटर डाउनलोड, जिसमें ऑनलाइन पोर्टल फॉर पर्सनैलिटी टेस्ट वाई वॉइस कॉल लेटर डाउनलोड with regard to the post of personal assistant for High Court of Jharkhand under Act 01 ACCT Acts और 2018 विल स्टार्टेड शॉर्टली। जो कि यहाँ पर आप टाइमिंग देख रहे हैं दोस्तों, 17 घंटे 33 मिनट और 28 सेकंड का जो टाइमिंग रह चुका है। तो कल आप 10 बजे से आप इसमें अपना जो कॉल लेटर वो डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको यहीं पर ही कल प्रोवाइड करा दिया जाएगा विभाग द्वारा। तो आप उस पर क्लिक करके अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आपकी जो टाइमिंग रहेगी और आपका जो वेन्यू रहेगा, कहाँ पर आपका जो वॉइस टेस्ट रहेगा, वो सब आपको कॉल लेटर में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसका जैसे ही फाइनल रिजल्ट जारी होगा दोस्तों, उसके बारे में हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे, कैसे आप अपना जो रिजल्ट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे द्वारा बताई गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।